अदबिल्लिनी बसमिल्लिक वरम वर्क नादरी हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैर व आफ़ियत से होंगे नाजरी दुश्मनों की तादाद इस दौर में बहुत ज़्यादा है जिस इंसान से भी हम बात करें जिस इंसान का भी हाल पूछें वही कहता है कि मेरा फ़लाँ दुश्मन है मेरा फलां दुश्मन है जो मुझे अंदर अंदर मारे जा रहा है जो मुझे जो मेरे कारोबार को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है जो कि जब भी उसको मौका मिलता है वो मुझ पर वार करने से गुरेज नहीं करता पीछे नहीं हटता तो कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके दुश्मनों की तादाद बहुत ज़्यादा है लेकिन वो खुद इंसान कुछ भी नहीं कर पा सकता कुछ भी उनका नहीं बिगाड़ सकता है। ना ही वो किसी के आगे उनकी शिकायत कर सकते हैं ना किसी के पास अपनी फरियाद लेकर जा सकते हैं ना ही वो उनसे बराबर होकर उनसे लड़ने की कोशिश कर सकते हैं कि उनके पास इतनी ताकत इतने वसायल नहीं है कि वो अपने मुकाबला कर सके ये बेचारा हमेशा डर डर के रहते हैं छुप छुप के रहते हैं तो अगर ये चाहते हैं कि कोई ऐसा कि मेरे पास इतनी ताकत आ जाए कि मैं इतना ज़ोर वार, वार बन जाऊँ कि मैं अपना इंतकाम ले सकूँ तो ऐसे इंसान परेशान हो जाते हैं फिर वो मायूस होकर घर बैठ जाते हैं और बाहर निकलने के काबिल भी नहीं जाते तो ऐसे लोगों को चाहिए कि वो परेशान होकर ना बैठें मायूस होकर ना बैठें सबसे जो बड़ी ज़ात है वो है अल्लाह पाक की ज़ात अल्लाह पाक पर भरोसा रखें और अल्लाह से मांगें इन कि गैब के ज़रिए उनका इंतकाम पूरा हो जाएगा आपने अमल करना है कि इन शाला इस अमल की बरकत से आपके गायबाना आपको इंतका मिलता रहेगा आपने यह अमल करना है और दुश्मन खुद ब खुद आपसे दूर होता जाएगा और जो वो आप पर जुल्म करने की कोशिश करते हैं उसी पर उल्टा जुल्म होता जाएगा आपके कारोबार को खत्म करने की कोशिश करता है तो उसका कारोबार खत्म हो जाएगा आपको जानी नुकसान देने की कोशिश करता है तो इनशा उसे कुछ ज्यादा नुकसान मिलेगा लेकिन वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा अलगर के दुश्मन से गायब बना तौर पर, पर इंतकाम लेने के लिए आप ये अमल कर लें कि आप अल्लाह की हिफाजत अपना में आ जाएंगे और अल्लाह पाकयाब के जरिए उसको जो है उसको सबक सिखाएगा जिन्हें पाक उसको एक मोहत देगा फिर उसके ऊपर कोई ऐसी आजमाइश डाल देगा कि वो खुद तो बताए होकर बैठ जाएगा और वो दोबारा कभी भी किसी के साथ दुश्मनी करने की कोशिश नहीं करेगा वो अमल जी है गुरान पाक का पारा नंबर है सात ताज़ गमले गुरान पाक का पेज नंबर है एक सौ बारह सूरत सूरत की आयत नंबर है पचानवे नाइन्टी फाइव आयत नंबर है इसका आखिरी हिस्सा पाक गालिब और लेने वाला है। कि आपने इस आज को पढ़ना है इसके पढ़ने का तरीका क्या है कि जब आप को डर और खौफ आपके दिलो दिमाग पर हावी हो जाए तो उस वक्त आपने अपने दुश्मन का तस्वीर करते हुए या उसकी तस्वीर को सामने रखकर आपने अवल आखिर ग्यारह ग्यारह मरतबा जो इब्राहिमी पढ़ना है और दरमियान में ग्यारह मरतबा इस आयत को पढ़कर दुश्मन का तस्वर करते हुए उसकी तस्वीर आपके पास मौजूद है तो उस पर आपने दम कर देना है फिर उस तस्वीर को आपने आग के अंदर जला देना है और अगर आपके पास तस्वीर ना हो तो आपने कोई खाली कागज़ सफेद जो पेपर होता है उसको लेकर आपने अपने सामने रख देना है और ये तस्वर करना है कि मेरे दुश्मन की तस्वीर है ये तस्वर करते हुए उसका चेहरे के ऊपर दम तस्वर करते हुए आपने उस सफेद कागज़ के ऊपर दम कर देना है फिर वो कागज़ आपने आग में जला देना है तो और ये आपने तीन दिन ये अमल करना है इन शुश्मन जितना भी ताकतवर और गालिब हो जितना भी आपके ऊपर जुल्म करने वाला हो जितना भी आपका नुकसान देने वाला हो इनशा आपके इस मल की बरकत की वजह से वो हमेशा हमेशा झल्लखबार हो जाएगा और गायबना तौर पर अल्लाह पाक आपका उसके इससे इंतकाम लेगा और आपके ज़िंदगी ऐसे खुशगवार हो जाएगी कि जैसे कभी आपके ज़िंदगी में कोई दुश्मन था ही नहीं इनशा लेकिन ये वो लोग कर सकते हैं अमल के जिनके साथ वाकई जो इंतकाम लेने के काबिल नहीं हैं और जो के चक्की में पिछते ही चले जा रहे हैं कोई उनके बात सुनने को तैयार नहीं है जो बिल्कुल बेबस और मजबूर और लाचार हैं ये ऐसे लोग ये अमल करें इन शह ये उस इसका फ़ायदा उन्हीं लोगों को होगा दुआ है कि लफा सब को हर किस्म का दुश्मन हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है शैफान उससे भी हमारी ही फजल फरमाई आमीन सम्मा आमीन अपना ख्याल रखिएगाफ़